दोस्तन के भी अर्ज किया उनकी मेहरबानी है। हाँ इन स्कूल के तालिब इल्म मोहम्मद पंजल के सदा तो अचे अची कंप्यूटर के मौजू से पाँच ख्याल इजहार करें तो यकीन उन्होंने उस्ताद का भी ख्याल हूँ। Start in the name of Allah, Almighty, the most merciful and the gracious. Respectable President, Mr. Anikesh Kala, Chief Guest Professor, Dr. Abdurrahim Malik Sahab, and honorable guests, and honorable other guests, teachers, parents, and my fellows, Assalamu Alaikum. Respectable President, today we are living in the digital world. We have taken birth in modern world, and we are breathing in the world of science and technology. Due to technological change, our world is totally different from the world of forefathers. This world is so fast, science is giving us every day new things. The people of this world are so intelligent and work hard. Every day, everyone want to do something new, something changed, and something creative. Every day we are watching so many new things in the society. The biggest invention of science is computer. It is a computer that changed everything. It is a computer that changed everything. In the past, people faced many difficulties. They were worried about their lives in that time. Counting was big problem, and for making tools they used stones and wood. But now everything is changed. Everything is changed, easy and different because of computer. Now people can count easily and with accuracy. This century is also called the country of computer, and this world is working on the clock of time. It is the change of computer that today is child can understand much better than the young boy of past, and they can understand very well what is good and what is bad. Respectable President, with the help of computer, communication of people have become fast. Nowadays, a usage of computer is everywhere: at airport, schools, factories, railway stations, college, and list goes on. Computer is beneficial for our lives. It makes impossible work into possible. First, could not clap with one hand, but it is a computer that it makes one able to clap with one hand. Respectable President, every sort of thing is present in this little computer. All the world is present, and now it depends upon you what you want to do from it, what you want to read, what you want to know, what you want to learn, and what you want to do. Everything is there about education, about world knowledge, games, music, newspaper, etc. We have to only use our fingers. Everything will be in front of our eyes. We are very grateful to Mr. Anikesh Kala and his team for donation of this noble gift and provide us an opportunity to get knowledge and achieve our goals, restore our exciting state in the world. Inshallah, thanks, goodbye. इन्हीं अल्फाज को शाह लतीफ़ ने सिंधी में कहा, जरा कर थियाँ साझा सुपेर द स्टूडेंट पेड हिज ग्रेटिट्यूड ऑन बिहाफ ऑफ हिज स्कूल टीचर्स एज वेल एज ऑन हिज ओन बिहाफ। जरा कर थियाँ साझा सुपेर थी तरह का तिर जेतरो वेल मिसरियाँ अंदर रूह रहा सजण होता को।
सो परमानेंट रिलेशनशिप डेवलप थी वही है इंशाल्लाह ताला दायमी रहंदी मां हाने ज़ुल्फ़िकार साहब के गुजारिश कदम तो हूँ पांजे स्कूल जे स्टूडेंट्स के जना वाइस चांसलर जा था शील्ड या अवार्ड डियर ए उन जो पसमंदर वो वही बयान कर सकन था उन का प्रोग्राम के लिए प्रताप वसीम साहब जा था पांजे स्वागत के जान चाहू था उन जे लाए कोटड़ी कबीर जे हवाले से एकड़ो नाको उस्ताद पीर मोहम्मद सोमरो साहब उस्ताद पीर मोहम्मद सोमरे जे या असाजे मथा थोरो रहयो आ हते जेके स्कूल जेके कावश हूं उनन में उनन के कायम करण में उन जो वडो हथ हुयो असा एक सुठे शागिर्द जे हिसाब सां पांजो फर्ज जातो से तो उन अजीम उस्ताद के हमेशा जिंदा करण जे खातिर हर साल असा पंहिंजे एकड़े बेस्ट स्टूडेंट के जेका ट्रॉफी दींदा आहियूं जेको ऑलराउंडर हूंदो आ तो उन जे नाले सां मंसूब कंदा आहियूं त असा हिन वक्त मां मोहतरम डॉक्टर प्रोफेसर अब्दुर्रहीम मलिक साहब जे हथां पंहिंजे हिन इदारे जे बेस्ट स्टूडेंट ऑलराउंडर जे हिसाब सां मरहूम पीर मोहम्मद सोमरो जे नाले सां मंसूब थियल ट्रॉफी मोहम्मद पंजल राजपुर के ॾियण जे लाइ मां डॉक्टर साहब खे गुज़ारिश कंदुसि त उहो तकलीफ़ कंदी किसी कंपेयर को ये कहने की ज़रूरत ई नहीं पड़ती कि पुरज़ोर तालियों में और उठ के उनका इस्तेमाल किया जाए क्योंकि वाइस चांसलर तक पहुँचने के लिए बरसा बरस चाहिए होते हैं और अल्लाह ताला उनको ये इनायत ही कर देता है कि तुम जाओ और एजुकेशन को फैलाओ तो मैं जब बुलाऊंगा तो आप किस तरह इस्तकबाल करेंगे मैं भी तो देखूं कि कोटरी कबीर के लोग हमारे वाइस चांसलर साहब से कितना प्यार करते हैं तो मौजूद खवातीन हजरात थोड़ा सा टेढ़ा कर दूं लेकिन पता चला कि ये कोटरी कबीर का माइक है क्योंकि कोटरी में आने के लिए हम जिसको भी पूछते थे अब किधर है बस थोड़ी बरसा आए और हम 10 घंटे में भरसा पहुंचे थे तो बुला रहा हूं इस ऐसे मेरे मेहमान को कि आज मेरा कद भी बड़ा हो जाएगा और आप उठ के इस्तकबाल कीजिएगा वाइस चांसलर साहब अब्दुल लतीफ यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल बजाइए ना भरपूर तालियां तो हौसला आलम भी आज का है कि जिंदगी में किसी जगह ऐसा प्रोग्राम भी हुआ जहां मैंने वाइस चांसलर को बुलाया शील्ड मिली है सर ये तोहफा लेना बताइए सर बहुत अच्छा लगा कितना अच्छा लगा चल मजाक के भागी लगे नहीं ये बहुत अच्छा लगा हमें डॉक्टर साहब से मिलने से बहुत ये तोहफा अच्छा लगता है अल्लाह ने चाहे तो अगले साल भी आप ही लेंगे यस इंशाल्लाह इंशाल्लाह डॉक्टर साहब मैंने इस बच्चे से इसलिए बुलवाया इसके साथ हम डॉक्टर साहब से एक बार फिर उनके दस्ते मुबारक से एक शील्ड लें इंशाल्लाह मोहम्मद साहब दुआ के साथ इस मोहम्मद फजल राठौर है राठौर ना राजपुर हाँ क्योंकि मुझे आज मोबाइल में ही जाना पड़ेगा थैंक यू राजपुर थैंक यू आपने वादा कर रहा है लगता है मुझे कराची भेजना है अच्छा देखिए डॉक्टर साहब एक मकरानी और मकरानी गुस्साखी अगर कोई हो रहा है तो माफ क्योंकि किसी ना किसी को तो सामने रखना पड़ता है एक मकरानी ट्रेन का ड्राइवर लॉफ हो गई मकरानी और ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन कराची से हैदराबाद की तरफ जा रही है और सारे पैसेंजर बैठे हुए मेमन पंजाबी सिंधी सारे बैठे हुए मेमन एक दिन तो पहले मैंने कहा ना कि मेरा कद बड़ा हो गया और दूसरे को मैं कहता हूँ हातिम और सच कहता हूँ और दुआ करता हूँ अल्लाह ताला इन्हें लंबी उम्र दे उनका साया हम पर रहे और हम इसी तरह पढ़ते रहे तीन शागिर्द क्लास क्लास में सिलेक्ट कंदा आहियूं जंहिंजो यूनिफॉर्म सही हुजे जेको वयल लुक हुजे त जीअं ॿियनि शागिर्दनि खे तरजीह मिले उन शागिर्द खे स्टूडेंट ऑफ द डे कंदा आहियूं
वरी जैसे महीनों पूरा थी तो सजे क्लास में सिलेक्ट कहो तो कड़ो शागिर्द टीह दिन में सब का साफ सुथरों थी करे स्टूडेंट ऑफ द डे लकब खो उनके असा स्टूडेंट ऑफ द मंथ जो लकब दिना वरी बारहन महीनों के हिसाब से जो शागिर्द इन सभी क्लासन में वद का वद स्टूडेंट ऑफ द मंथ रो उनके स्टूडेंट ऑफ द ईयर जो लकब दिना मोहम्मद हारून मेमण के नाले से मनसूब था क्यों साल का शुरू था क्यों असा उन शागिर्द नालो खूँ था छोकरी आ नंढी उम्र की मोहतरमा सायरा चना वह अचे पांजे कें वदे से गड अचे तो उन वदे के अस मुबारकबाद दूँ तो तुझे इन शागिर्द एतो सारो इनाम किया तारी के गोद में उन हिम्मत अफजाई कर सायरा चना मोहम्मद हारून मेमण अवॉर्ड दूँ था उनके उनके नाले के जिंदा रखने की खातिर सर करीमुल्ला हाजी के नाले से मनसूब बेस्ट स्टूडेंट फॉर रेगुलर एंड पंचुअलिटीज वजीर अली मंगी साहब के उनके कें वे के गुजारिश कंदी तो वो भी अचे पांजे सपोर्ट जो अवॉर्ड वसूल कर वजीर अली मंगी साहब Thank you very much, sir. Thank you very much. पंहिंजे निहायत ई मौज़ महिमान जेके अॼोकी हिते तकरीब जा गेस्ट ऑफ ऑनर आहिनि उन्हनि खे पंहिंजे ख़्यालनि जो इज़हार करण लाइ गुज़ारिश कंदुमि अचनि था अव्हांजे भरपूर इस्तक़बाल वारे अंदाज़ सां जनाब अज़ीज़ शिवन من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قابل احترام محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب بہت قابل احترام میرے بڑے بھائی محترم حنیف اسکالیہ صاحب یونائٹڈ ویمن جماعت کے تمام عہدیداران اسکول کے ان تمام پوری انتظامیہ स्टेज पे बैठे हुए तमाम मेहमान ने ग्रामी साफी हजरात और सब मेहमान ने ग्रामी स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। तकरीर का आज कोई प्रोग्राम बन नहीं रहा था। हनीफ इस्कालिया साहब अभी नहीं माने कि भाई दो मिनट भी आप बोलें ज़रूर, तो मैं यही कहूँगा कि बहुत बातें माशाल्लाह हो गई डॉक्टर सायरा ने, जुल्फिकार साहब ने बड़े भरपूर अंदाज में आज के प्रोग्राम के मुतालिक, कंप्यूटर सेंटर के मुतालिक, स्कूल के मुतालिक, कालिया ग्रुप के तमाम प्रोग्राम्स के मुतालिक तफसीलन बात हो चुकी है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि प्रोफेसर साहब जब तशरीफ़ लाए प्रोग्राम से पहले हम यहाँ बैठे रहे तो बरमला प्रोफेसर साहब ने कहा कि मेरी ये समझ में नहीं आता कि ये सब लोग कराची से ये कोटड़ी कबीर कैसे आ गए। यानी इनको इतनी खुशी हुई कि एक अनहोनी होनी हो गई, एक जैसे कोई नामुमकिन सी बात है वो अल्लाह ताला ने मुमकिन करा दी।
तो ये हनी फेस कालिया साहब की अपनी दिलचस्पी है, इनकी अपनी मोहब्बत है लोगों से, इनकी मोहब्बत है इंसानियत से। क्योंकि किसी शायर ने खूब कहा है कि यही है इबादत यही दीन ओ ईमां, यही है इबादत यही दीन ओ ईमां के काम आए दुनिया में इंसान के इंसान। तो जिस तरह से पूरे पाकिस्तान में इन्होंने एक बीड़ा उठाया हुआ है और एक पूरी टीम के साथ, हमें भी उन्होंने हुक्म किया कोटली कबीर प्रोग्राम में, हम आज इनके साथ शाना बशाना खड़े हैं। तो पाकिस्तान में मैं कहता हूं कि कोई दूसरा ग्रुप, कोई दूसरी शख्सियत, कोई दूसरा आदमी एक भी नहीं है जो इस किस्म की खिदमत के जज्बे को लेकर आगे चल रहा। कोटली कबीर में इन्होंने इलेक्शन लड़ना नहीं, सीट लेनी नहीं, किसी और चीज में इन्हें हिस्सा लेना नहीं, यहाँ इनकी कोई जमीन नहीं है, कोई इनकी जमींदारी नहीं है, यहाँ से इन्होंने कुछ लेके नहीं चले जाना। लेकिन इसके बावजूद इन छोटे छोटे इलाकों का कराची जैसे शहर में बैठ के दर्द रखना और अमली तौर पे उन जगहों पे चलकर पूरी टीम के साथ आना, बस में सफर करना, और उसी तरह जिस तरह दीगर तमाम अफराद इनके ग्रुप्स के चल रहे हैं उसी तरह चलना, ये अल्लाह तबारक व ताला ने इनके अंदर एक खास समझो खसूसियत इनको दी, इनको ये एजाज बख्शा, या अल्लाह तबारक व ताला ने इन कामों के लिए इनको पसंद फरमा लिया, इनसे राजी हो गया, इनसे राजी हो गया कि ये काम मैं हनीफ फेस कालिया से ले लूं। ये अल्लाह ताला की इन पे इतनी बड़ी इनायत है और ये अपना हक अदा कर रहे हैं, अपना फर्ज अदा कर रहे हैं, अपने फर्ज को समझते हुए अपनी हयाती में इंसानियत के नाते अपना कर्ज अदा कर रहे हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने हर मोड़ पे हर जगह पे कह दिया है कि मैं इसमें भी आपको पूछूंगा, उसमें भी आपको आजमाऊंगा, खुश उसमें होऊंगा जिसमें मेरी मखलूक खुश हो जाएगी तो उससे बड़ी मेरी खुशी कोई नहीं। और ये मखलूक के लिए, इंसानियत के लिए, खास तौर पे सिंध के लिए जिस तरह से ये काम हो रहे हैं, तो मैं आज प्रोफेसर साहब तशरीफ फरमाए उनके तवज्जो से यही कहूंगा कि हनीफ फेस कालिया साहब तो चल रहे हैं, इन्होंने आज तक किसी को जिसने जस्टिफिकेशन दी, जिसने क्वालिफाई किया इनके जो तरीकेकार है उस पे तो इन्होंने किसी को मना नहीं किया, आइंदा भी नहीं करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ अगर ये सारी चीजें हम देखें तो इसमें हुकूमत का क्या किरदार है, गवर्नमेंट की क्या कंट्रीब्यूशन है, क्या हुकूमत के इदारे सो रहे हैं, क्या तालीमी इदारे जितने हैं उनको जंग लग चुका है, क्या उनके पास कहीं देने के लिए कोई जगहें और फंड्स नहीं है। गवर्नमेंट अगर जमीनों पे, स्कूलों पे ये तवज्जो दे के भी अगर आप इसको लेना चाहते तो ले, फला स्कूल अगर आप संभालना चाहते हैं तो आप लोग संभालें, तो अल्लाह ताला ने मेमन कम्युनिटी को खास तौर पे तालीम और इलाज के मामले में अल्लाह ताला ने इतनी इनायत की है कि पूरे पाकिस्तान में इस लेवल पे मेमन कम्युनिटी ने हमेशा भरपूर किरदार अदा किया है। यहाँ देख लें तालीम के मैदान में पूरे पाकिस्तान में हनीफ फेस कालिया साहब ने आईटी के मैदान में एक कदम रखा है।